जी, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। मैं सुरभि यादव और अभी मैं बैठा हूँ ये झूले पे। तो ये मेरे पीछे से तफाउजा कौवा है जो चिल्ला रहा है बहुत तेज़। और टाइम और मौसम बहुत अच्छा हो रहा है। और मैं एक चीज़ और दिखाती हूँ आपको, अभी रुको। अभी मैं कर रही हूँ मॉर्निंग वॉक और बस मेरी ख़त्म होने वाली है। और ढेर सारी ना पक्षियों की आवाज़ आ रही है जो बहुत अच्छी लग रही है। और ये बना ट्रैक। वॉकिंग ट्रैक और मेरी वॉक ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है। पापा भी कर रहे हैं और आप देखोगे ओस पड़ रही है बहुत। उसमें नंगे पैर चली, थोड़ी सी ठंड लगने लगी तो मैंने छोड़ दिया, फिर मैं वापस आ गई। तो बस यही था और कुछ नहीं था। तो आज की हमारी मॉर्निंग वॉक आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और एक्चुअली बाहर ना ब्लैकी, हमारे डॉगी का नाम है ब्लैकी, तो वो चिल्ला रहा है, उसे भी वॉक पे जाना है। अपनी वीडियो को करते हैं यहाँ पे एंड। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्रेस द बेल आइकन। सुन रहे हो पक्षी की आवाज़ कितनी सुंदर लग रही है? रुको मैं दिखाती हूँ। छोड़ो, पक्षी से ज़्यादा हमारी ब्लैकी की आ रही है। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्रेस द बेल आइकन। और खुश रहो, मस्त रहो, सबको खुशियाँ बांटो और अपना ध्यान रखो प्लीज़। बाय।